हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल में साउंड की क्वालिटी को कैसे बढ़ा सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, यदि आपको कोई कॉल करता है, आप बात करते हैं तो साउंड बहुत कम आ रहा है आपके फ़ोन में, या फिर दोस्त आप गाना सुन रहे होते हैं तब भी आपका साउंड बहुत स्लो है, नोटिफिकेशन आता है, साउंड से रिगार्डिंग कोई भी एक्टिविटी आपके मोबाइल में होती है जो कि काफ़ी स्लो है, तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लीजिए फ्रेंड। तो मैं आज 100% गारंटी आपको देता हूँ कि जितना आपका साउंड मोबाइल में भी है उससे डबल हो जाएगा। हालांकि अनदर वीडियो में आपको 100 गुना 500 गुना तक बढ़ाने की ट्रिक बताते हैं, बट फ़ोन में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जितना फ़ोन में अभी साउंड है आपके, इससे आप डबल कर सकते हैं। ये 100% पॉसिबल है और ये जेन्युइन और नेचुरल है, जो कि मोबाइल में सेटिंग में ही आपको ऑप्शन प्रोवाइड किया जाता है। चलिए मैं आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करूँगा, साउंड बढ़ाने की जो प्रोसेस है उसको आप देख लीजिए। आपके मोबाइल में यहाँ पर स्लाइड करेंगे, आप यहाँ पर साउंड जिस देख सकते हैं, यहाँ पे आपका साउंड का ऑप्शन आ जाता है। अदरवाइज आप यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर सेटिंग में आप आएंगे, यहाँ से भी अपने साउंड के ऑप्शन को, आप साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन को सर्च कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर साउंड के ऑप्शन में इस तरह से लॉन्ग प्रेस करना है, लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आ जाता हूँ। सेम टू सेम दोस्त, यदि आप सेटिंग के ऑप्शन पर आते हैं और यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन को ओपन करते हैं तो आप यहीं पर आ जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर आने के बाद आप जो मेन सेटिंग बताने वाला हूँ इस पर आपको फोकस करना है, ताकि दोस्त आप अपने साउंड की क्वालिटी को बढ़ा सकें। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वॉल्यूम, ऊपर आपको साउंड मोड है जहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड, वाइब्रेशन, म्यूट। यहाँ से हमें कोई मतलब नहीं है, रिंगटोन से हमें कोई मतलब नहीं है, नोटिफिकेशन साउंड से हमें कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमें यहाँ पर सेट नहीं करना है साउंड, या फिर सॉन्ग सेट नहीं करने आए हैं हम, रिंगटोन सेट करने नहीं आए। यहाँ पे अपने साउंड की क्वालिटी को इंप्रूव और इंक्रीज करने के लिए आए हैं, बढ़ाने के लिए आए हैं। तो वॉल्यूम पर हम क्लिक करेंगे और वॉल्यूम पर आप क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं हमारा वॉल्यूम फुल सब में है, सब में फुल है। बट फ्रेंड हो क्या रहा है यहाँ पर कि आपके मोबाइल में फिर भी साउंड काफ़ी कम आ रहा है। तो ये क्यों हो रहा है, तो कैसे आप इसको सही कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर आ जाएंगे और साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, यहाँ पर देख सकते हैं साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं इक्वलाइजर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इक्वलाइजर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर आपका 0 डेसिबल पर आप यहाँ पे सेट है, जो कि नॉर्मल है। बट यदि आपका साउंड बहुत कम हो चुका है, फ़ोन पुराना है, तो दोस्तों आप इनको फुल कर देंगे। ठीक है, इनको आपको फुल कर देना है। इतना करने के बाद चलिए अब आपको बैक आ जाना है। अभी आपको इनको चेक भी करना है कि कैसे ये हुआ कि नहीं हुआ है। देख सकते हैं कस्टम पे मैंने कर दिया है। ठीक है, नॉर्मल में था तो मैंने कस्टम में कर दिया है। अब यहाँ से हम बैक आ जाएंगे, यहाँ पे अडॉप्ट साउंड का ऑप्शन आ रहा है, अडॉप्ट साउंड पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे। और यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस पर सेट कर देना ओवर 60 ईयर ओल्ड, और सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप प्रीव्यू करेंगे, यहाँ पर कनेक्ट हेडफोन टू स्टार्ट, अपने हेडफोन को लगाएंगे अपने फ़ोन पे। लेफ्ट साइड देख सकते हैं ये है, राइट साइड ये है। तो ये वॉल्यूम आप चेक कर पाएंगे, यदि सही है, बढ़िया तेज़ है, इट्स ऑल राइट। यदि नहीं है तो आप फिर से इसको आप जाएंगे साउंड प्रेफरेंस, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, सॉफ्ट पर क्लियर है यहाँ पे, तो आप इसको सॉफ्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर इतना करने के बाद आप यहाँ पर आएंगे, टेस्ट माय हियरिंग देख सकते हैं, यहाँ पर हियरिंग टेस्ट आप यहाँ पर कर सकते हैं, कनेक्ट करके अपना हेडफोन स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको यहाँ पर पता चल पाएगा कि आपका साउंड कैसा है, जो अभी आपने सेट किया वो कैसा है। ठीक है, अब इतना करने के बाद आपको बैक आ जाना है। जो आपको मैंने बताया साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट पर मैंने जो बताया वही चीज़ आपको करना है। सेपरेट ऐप साउंड यहाँ पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। हाँ, आपको कोई छेड़खानी नहीं करनी है, बस साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट पे आना है, इक्वलाइजर पे आना है, यहाँ पर ही आपको चेंजेस करने हैं। ठीक है, इतना कर देंगे आप तो आपका जो साउंड क्वालिटी है ये मेंटेन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप आएंगे पावर के बटन को ऊपर, यहाँ पर इसको साउंड बढ़ाएंगे और यहाँ पर 3 लाइन पर क्लिक करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पे फुल है कि नहीं है। तो देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ फुल है। तो यहाँ पर अब आपका साउंड जो है, इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर 100% गारंटी देता हूँ कि आपका साउंड की प्रॉब्लम डबल हो जाएगा। जितना अभी तक था उससे अब डबल हो जाएगा। अब आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं फेस करना पड़ेगा। बट दोस्तों यदि ऐसा कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में बताया जाता है या फिर किसी भी वीडियो में, वो काम नहीं करेगा, क्योंकि आपके फ़ोन में जो भी मेन चीज़ है वो यहीं पर है। देख सकते हैं वॉल्यूम में और साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट में ही, आप इक्वलाइजर के ऑप्शन पर ही इतना ही होता है फ़ोन में। तो दोस्तों यदि आप थर्ड पार्टी ऐप का भी यूज़ करते हो तो कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं लाएगा, क्योंकि आपके मोबाइल का स्पीकर जितना है, यहाँ पर चेंजेस करने पर, ये सेटिंग पर करने पर इतना हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा, और फिर उससे ज़्यादा हो ही नहीं सकता। फ्रेंड आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। यदि आपको वीडियो पसंद आता है, थोड़ा सा भी पसंद आता है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, और मेरे चैनल पर नए आते हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, इससे हमें भी काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद चैनल विजिट करने के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।